वो जो उधर का टूटा वो तो मैं पीस डलवा दी। तो ये फटाफट करेगा, ये पीस लगाया जाएगा लाइन में, स्पीड थोड़ी सी पता लग जाए। एक हो सकता अपने शर्मा जी सही टाइम पे आज देखो लगा नहीं, एक मिनट नहीं लगा, सही लग रहा हो अपने आप देखो वो नजर आ जाता है सुराख। अब पीस तोड़ता है, डाई तोड़ता है, फिर उसमें अगला पीस उठा लेगा आगे रहेगा। टैप वाली चला लो अब। हाँ भैया टैप वाली लगा दो भैया, इसमें 2 ड्रिल कम आएंगे जी, लेकिन कर देते हैं सर, कोई बात नहीं है। 2-4 पीस और 2 है वो कर दो, 2-4 पीस खत्म करके एक ही बार आ जाए। ये इतना आसान लगा पंडित जी, आज इधर आ रहे हैं। मैं भी कर लेता हूँ कई बार, मजाक में खड़ा हो जाता हूँ।